आज हम गोरखपुर उत्तर प्रदेश के रेलवे स्टेशन पर उपस्थित हैं। पीछे आप देख भी रहे हैं एक स्टेशन है। देखिए ये पुराने मॉडल का बनाया हुआ गाड़ी का इंजन है पहले का। आज यहाँ गोरखपुर के बारे में आपको पूरा हम घुमाएंगे और इसके बारे में बताएंगे। आप हमारे साथ वीडियो में बने रहिए। देखिए देखिए भारत का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म गोरखपुर में ही है, जो उत्तर प्रदेश राज्य का जिला पड़ता है। आपको हम पूरा दिखा रहे हैं, हमारे साथ वीडियो में बन रही है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। पूर्वोत्तर रेलवे गोरखपुर का ये स्टेशन पे का लगा हुआ इंजन है, जो पहले का कोयले पे चलाया जा रहा था, उस समय का है। आप देख रहे हैं।